बकरी और उसका बच्चा बहुत मेहनती थे। वे खेत में हल चलाते और आम की खेती करते थे। उनकी मेहनत से पेड़ बड़े हुए और आमों से भर गए। एक दिन एक शरारती बंदर आया और सारे आम तोड़कर फेंकने लगा। बकरी ने उसे रोका, लेकिन बंदर ने उसे धक्का देकर गिरा दिया। यह देखकर बकरी का बच्चा बहुत रोया। फिर हिम्मत कर पुलिस को फोन किया। पुलिस तुरंत आई, बच्चे की बात सुनी और बंदर को पकड़कर हथकड़ी लगाकर जेल ले गई। बकरी और उसका बच्चा फिर से खुश हो गए। क्या आपने इस बहादुर बच्चे के लिए एक लाइक किया?